कंफर्टेबल, मेक इट कंफर्टेबल. अगर तुम्हारे इतने फॉरेन क्लाइंट्स हैं तो फिर तुम कंफर्टेबल करो जगह, है ना. तुम कंफर्टेबल ही नहीं करते हो जगह. फॉरेन क्लाइंट्स हैं तो पैसे कहाँ जाते हैं तुम्हारे? इन्वेस्ट करो अपने बिजनेस के अंदर. एंड दिस मैन इज टॉकिंग ऑन द फोन कंटिन्यूअसली. प्लेटफॉर्म के ऊपर टाई अप कर रहे हो तो आप कितने कस्टमर्स के साथ कर सकते हो? ये वैक्यूम पैक मैं ऐसा मशीन लेती हूँ और रखती हूँ तो ट्रेन में हर जगह यू कैन जस्ट सेंड द पैकेट्स. You understand? 22 days the packets as per her conversation which can be stay. True or false. Outside. Outside without the fridge. Without the fridge. And in the freezer 6 months. 3 months to 6 months. So when it goes out it is in the freezer only, no? Yes. Out of the country. Out of the country. Even in the malls when these things are kept. They are in the freezer. They are in the freezers. They kept in their freezers only. So yeah. That's how you make profit, no? Mm-hmm. Otherwise aap fresh karoge then you are using reused oil. Aajkal McDonald's bhi to reused oil use kar raha hai. Now yes, McDonald's has gone below. You have it's gone horrible. So you have to understand na, how are these guys making profit then? They have to make profit somehow, no? So profit you make with your ethics. You make it in such a way that you are putting a packaged and a processed food. Yeah. In a frozen form. In a vacuum sealed form. So that the nutritional value is maintained. The oil used is good oil. Fresh. Everything is fresh ingredients. Yeah, and yeah. You're giving it and to the customer. Are, huh. And you're giving this to the food, customer. No? This is food. You're giving the people healthy food. Mere cold khane ko wo log stale bolenge, bevkoof, akkal ke dhani. Unko pata hi nahi hai ki kya hai. They are not. So that's why people are immature and stupid, na? And IT cell ke trolls ko to matlab doob jana chahiye pani. Wohi to aa jaate hain. Wohi to bolte hain na. Abhi Sangram ki soch aur unki soch same ho gayi hai. द्रौपदी के शब्द ऐसे थे तो दैट इज जस्टिफाइड. वस्त्रहरण नॉनसेंस. दैट लेडी वाज सो इनसिक्योर, नॉन कोऑपरेटिव, ट्राइंग टू हाइड द इंफॉर्मेशन ऑफ द लैब फ्रॉम व्हिच शी हैड गॉट द न्यूट्रिशनल एनालिसिस ऑफ हर प्रोडक्ट्स. शी वाज नॉट, या शी वाज वेयर शी वाज लैकिंग कॉन्फिडेंस. शी वाज लैकिंग कॉन्फिडेंस. शी वाज एन इनसिक्योर वुमन. व्हाट वाज द रीजन फॉर नॉट गिविंग द डिटेल्स ऑफ द लैब फ्रॉम व्हिच शी हैड गॉट द न्यूट्रिशनल एनालिसिस ऑफ हर प्रोडक्ट्स? Are you sure that she did it? Yes. Or she must have lied it. She can't lie it like this. She has to share the lab report, no? People uske yahan pe chhapa marenge to she has to share the lab report, na? Ki uski lab report ne bola hai ki khakra mein itna carb hai, itna protein hai, itna trans fat hai, itna ye hai, sugar hai. Ye uska wala, ye uska wala. To jis lab ne usko uske khakra ke upar nutritional analysis karke diya, main wo lab ka number pooch rahi thi. And she was not ready to share that also. You ask a dietitian. How you ask a dietitian, stupid woman, why will a dietitian tell me what? A dietitian is not running the lab. Lab is putting the food products in and the machine. And the checking, machine. Yeah. After checking your product. No. Stupid woman. Idiot. Wanted to promote a nutritionist in my conversation. Yeah. Why are you promoting a nutritionist? The food lab people who are making the nutritional analysis of the khakra. Because uska khakra aap leke aate ho, aap mujhe wo khakra dete ho. Us khakre ke upar likha hota hai ki itna protein, itna carbs, itna energy. Wo kis basis pe banaya jata hai? वो फूड लैब वो खाखरे को टेस्ट करता है, शेल्फ लाइफ टेस्ट करता है, उसके बाद जाके वो बिल्ला बनता है ना. ये अपने हिसाब से अगर कर रही है तो शी इज डूइंग फ्रॉड. तो दैट इज व्हाई आई एम टेलिंग यू, इसने बोला डाइट खाकर आए तो इसकी कोई गारंटी नहीं है कि डाइट खाकर इससे तो फॉरगेट किसी से भी आप लेते हो. किसी ने बोला डाइट खाकर तो गारंटी नहीं है कि वो डाइट खाकर वो खाकर तेल में बन हो सकता है. आपको नहीं पता ना, आप तो खाली अपने मन को शांत कर रहे हो ये सोच के कि डाइट खाकर. पता है गौरव के साथ गए थे एक वो रेस्टोरेंट में जहाँ पे हमको बोला गया था कि खाने में व्हाइट करो ने लेफ्ट करो ने राइट करो. ओके आई जस्ट स्टॉप सोसाइटी के अंदर है. अच्छा तो सोसाइटी के अंदर रखा है. नंबर कौन सा है? उसने बोला पीछे जाके है. मुझे नहीं पता ना, घर के अंदर से काम कर रही है ना. वर्क फ्रॉम होम. दिस इज वर्क फ्रॉम होम. तो ब्यूटी पार्लर है ये. दो नंबर है. ये गजानंद खाना. ये दो नंबर है मम्मा, पूछ लो आप. वर्क फ्रॉम होम है ना ये तो.
आकरा बेटे इधर ट्रैक होता मशीन बिगड़ा हुआ है। हाँ जी मशीन बिगड़ा है यार। मशीन आज बिगड़ा हुआ है? हाँ जी। सर कौन सी मशीन है आपके पास? वैक्यूम मशीन। हाँ वही वैक्यूम मशीन, क्या मैं देख सकती हूँ वॉश मशीन को? क्योंकि मैं है ना बॉम्बे में मम्मी का ये वैक्यूम पैक जो होता है ना यहाँ से वहाँ पे आता था, तो मैं वहाँ पे एक मशीन ले रही थी क्योंकि मैं भी फूड का बिजनेस चालू कर रही थी। तो मम्मी को मैंने बोला कि मुझे लेके चलो, आप कहाँ से पैक करवाते हो? हाँ आ जाओ। ये ऊपर आओ अंकल, ये नीचे नीचे। अच्छा वो रिमूव शूज लिखा है वहां से? वर्क फ्रॉम होम इधर आओ। वाओ अंकल आपने तो मस्त बनाया हुआ है। मैंने भी वहाँ पे मेरा एक टेरेस अपार्टमेंट है। मैडम एक मशीन से कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं होता एक मशीन से, कहने का मतलब हाँ बहुत मशीन रखनी चाहिए। ये मोनार्क है मशीन है। ओके ये मोनार्क कंपनी है ना? मोनार्क। तो सर ये अच्छी है कंपनी? बहुत बढ़िया है। राजकोट राजकोट की है ये? आपका आज कब कितने सालों से ये मशीन? 7 years हुए। 7 years हुए। तो इसमें डाल के आप करते हो? और ये आपकी सीलिंग मशीन? ये सीलिंग मशीन है, वर्टिकल सीलिंग है। वर्टिकल ये कौन सी उसकी है? मोनार्क की है? सब सारी के सारी है। सब मोनार्क की है। और जी एस सी आती है ना जार पैकिंग मशीन? अच्छा जार पैकिंग मशीन है। मैं हमेशा तो इधर यहाँ से सेप लेकर आती हूँ। वो श्रिंक पैकिंग मशीन है। श्रिंक? अच्छा निकालू वही मैंने मम्मी के साथ मैं इसलिए आई क्योंकि मम्मी के क्या जो थेपला है ना वहाँ पे रुकता है मेरे घर पे। अच्छा ये भी मोनार्क का ही है? सारी मोनार्क की मेरे पास और भी 3 मशीन है। हाँ वो प्लेटिंग जो एल्बोर वाले बड़े ऑडेस्टर वाले आते हैं ना? हाँ हाँ जैसे 6 का प्लेट 8 का प्लेट ये प्लेट्स तो मोनार्क का। अंकल आपके पास कोई वो एजेंट का नंबर है जिसको आप जानते हो? गूगल पे डालू? ये टिंग पैकिंग है क्योंकि मैंने अभी एक स्टार्टअप स्टार्ट किया है फूड का, हेल्दी हसल, जिसका रेलवे के साथ टाइप किया है। तो अभी मुझे मशीन लेनी पड़ेगी क्योंकि मम्मी को मैंने पूछा कि जहाँ से आप कराते हो वहाँ पर ही लेके जाओ। आपकी रिक्वायरमेंट कैसी है? कितने से कितने वेट तक का वैक्यूम करना है? क्या क्या करना है उसमें? मैं अभी ये जो थेपला है ना वो ही करना चाहती हूँ। रोटी ब्रेड वगैरह रोटी ब्रेड हाँ मेरे को यही लेना है अभी। थेपला की बहुत सी चीजें होती है, बहुत सी चीजें होती है, बहुत सी चीजें होती है। थेपले के साथ बेचती हूँ क्योंकि अगर मैं लिक्विड आइटम है नाचा वो 3 टाइप से पैक करते हैं। ओके पाउच पैकिंग करते हैं, बॉटल पैकिंग करते हैं, ओके जार पैकिंग भी करते हैं। ओके सब अलग अलग होता है ना। अगर शॉप ठीक है तो उसका सीलिंग पैकिंग करते हैं बॉक्स में भर के। ओके उसका स्लीव बनाना पड़ता है, उसकी अलग बैग आती है। ओके ओके और आप बाहर भी सब जगह भेजते हैं? ये आपने कुरियर है ना? हाँ क्योंकि अंकल अगर मैं अहमदाबाद में रेलवे के साथ टाई अप करूँ तो फिर मैं आपसे बात करूँगी ना क्योंकि मैं तो बॉम्बे बेस्ड हूँ। तो फिर अगर अहमदाबाद में मेरा रेलवे के साथ कुछ होता है तो मुझे आप जैसे लोग जो एक्सपीरियंस्ड यहाँ पे है, अरे आपको थेपला बना के पैक करके मैं आप बोलो वहाँ सप्लाई कर दूंगा है ना? मुझे दे देना। हाँ मैं दे दूंगी। आप बोलो थेपला बना के पैक करके वहाँ भिजवा दूंगा। आप मेरा मुझे दे देना, आपको जो रेट बढ़ना बने। यस हाँ जो दैट इज नहीं बट आई हैव टू मेक इट वेयर आई टेक द FSSI। सो FSSI जो सेंट्रल किचन में बनाती हूँ वो मैं देखती हूँ कैसे मुझे मिलता है। नहीं, मेरे पास भी नंबर है। आपके पास भी नंबर है? ठीक है ठीक है सतीश जी। ओके ठीक है हम क्या क्या करते हैं? ये ISI जल्दी से लिख गया ISO है एक्चुअली। ओके ओके देखो हम अभी मैंने बॉम्बे से ही बैग बनवाई। हाँ इंसुलेटेड बैग है। ओके
मेरे वहां जो कस्टमर थे ना आम का रस है जो फ्रोजन आइटम है वो जब आउट ऑफ कंट्री ले जाते हैं तो वो फ्रीज में से फ्रीजर में से निकाल के सीधी इसमें रख दिया तो 8 किलो तक आ जाएगी तो इसमें वैसा के वैसा ही रहेगा। क्योंकि अंकल अभी मैं क्या सोच रही हूँ अजवाइन पराठा हो मेथी थेपला हो दूधी थेपला हो तो पहले ब्रेड का मैं अमेजोन पे सेलिंग चालू करूँ क्योंकि अमेजोन प्लेटफॉर्म है जेप्टो प्लेटफॉर्म है तो अभी हेल्दी हसल जो मेरा ब्रांड है उसका जोमैटो स्विगी पे टाई अप है। अब मुझे पैकेज प्रोसेसिंग के लिए अमेजोन पे जेप्टो पे स्विगी पे सब जगह निकालना है तो वो चीज निकालो जो आसानी से मैं कर सकती हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने देखा है कि जो स्टाफ होता है ना वो भी अलग बिहेव करता है जब बिजनेस स्टार्ट होता है। नहीं मैं समझाऊंगा ब्रेड की पैकिंग अलग होती है हाँ। इसका पैकेजिंग अलग होता है और जूस का अलग है सब जूस हो जाएगा जूस कितना ग्राम तक का आपको कितना एमएल तक करना है वही अभी एक तो मैं एक हेल्दी जूस भी स्टार्ट कर सकती हूँ तो हेल्दी जूस में अगर सत्तू का जूस स्टार्ट करूँ या सत्तू का शेक स्टार्ट करूँ तो उसके लिए पाउचेस भी मैंने देखे ऑनलाइन मतलब जो वेंडर्स हैं उनके साथ तो पाउचेस की अलग मशीन होगी ना अलग और कैन की अलग मशीन है बट पाउचेस सस्ता पड़ता है जो पाउच के ऊपर है वो नॉजल होता है ना लेकिन पाउचेस की मशीन में क्या है मैं आपको समझाऊं हाँ। वो अगर आपको पर डे 25,000-50,000 पाउच मैन्युफैक्चरिंग करे तभी फायदा है नहीं तो हाँ। मतलब ये 10-15-5,000 पाउच करो शाम तक वो मशीन क्या करेगी पूरा दिन हाँ तो फिर मैं अगर ये आपने अपने लिक्विड डाल दिया और मेटेरियल निकल के जितना एमएल चाहिए उतना निकल के सब पैक होते एक ही साइकिल एक ही सिक्वेंस में बाहर निकल जाओ तो अगर रेलवे के साथ मेरा कोई स्टेशन पे हो गया कि अब मेरे को रोज के रोज इतना पाउचेस देना है ड्रिंक्स का मतलब पैंट्री में देना है मतलब थाली के साथ साथ आपको लस्सी के ग्लास देने हैं आपको जूस के ग्लास देने हैं तो फिर रोज का ऑर्डर होगा ना मेरे पास छाछ के ग्लास की पैकिंग मशीन है वो हैंड मशीन अलग आती है छाछ की अलग आती है वो क्या है वो ग्लास रहता है ना उसके ऊपर ढक्कन डालना उसके ऊपर नहीं उसके ऊपर लीड आती है हाँ, तो एल्यूमिनियम जैसी हाँ, हाँ, उसको एंड से प्रेस कर दे वो मशीन भी है मेरे पास और यहाँ जगह नहीं है सब मैंने ऊपर रखा आता था। ओके ओके तो मेरे को अभी बस यही देखने दो ठीक है अंकल थैंक यू आपने मुझे ये कार्ड दे दिया मेरा नाम पायल है ठीक है मैं आपको व्हाट्सअप करूंगी थैंक यू। वर्क यू वर्क विद पीपल लाइक दीज हु आर एक्सपीरियंस्ड इन द बिजनेस हु आर नॉट स्टूपिड हु आर मेच्योर एंड हु वॉन्ट टू मेक मनी ऑल्सो एंड हु वॉन्ट टू एडजस्टेड ऑल्सो हाँ बिकॉज जब तक आपका ब्रेन काम कर रहा है तब तक आप काम करो ना काम करना पैसे के लिए काम करना नहीं होता काम करना होता है आपको खुद जिंदा रहने के लिए काम करना खुश रहने के लिए तो यू आर गोइंग टू बी द सीईओ ऑपरेशनल हेड हाँ सो दिस इज द पर्सन अगर मुझे अहमदाबाद में कुछ करना है देन आई विल टाई अप विद देम नो दैट लेडी वाज सो स्टूपिड निकालने के लिए ये ज्यादातर अहमदाबाद गुजरात में जाता है हर जगह जूते निकालो मतलब अपने पैर को काट दो नहीं बट एट टाइम्स इट इज इम्पॉसिबल एट टाइम्स द पर्सन इज नॉट कांट वॉक नहीं तो मेरे काम करते ना सब लोगों को बोलते हैं जूते ही पहनना बंद कर दो अहमदाबाद और गुजरात में नंगे पैर ही चलो चप्पल भी नहीं पहनो नंगे पैर ही घूमो वैसे भी आपको निकालनी है चप्पल हर जगह नंगे पैर ही घूमो क्या फर्क पड़ता है यहाँ के जितने भी पॉलिटिशियंस हैं वो सब नंगे पैर ही घूमे चप्पल ही ना पहने बिकॉज सब जगह चप्पल निकालनी है मतलब जो चीज तुम्हारी आउटसाइड जोन है वहां पे तुम क्या बार बार चप्पल निकालो एंड सो दोज हु आर लिविंग हियर आल्सो हैव स्टार्टेड फॉलोइंग इट इट्स क्रेजी प्रथा चप्पल निकालो मतलब चप्पल रखो ही नहीं ना क्योंकि हर जगह तो चप्पल निकालनी है इधर है इधर कहाँ इट्स ए पेनफुल थिंग आज ही ऐसे आपने अगर बूट्स पहने शूज पहने क्या हॉस्पिटल में जाओगे तो हॉस्पिटल के बाहर चप्पलें निकालोगे मगर क्लिनिक में जाओ तो क्लिनिक के बाहर चप्पलें निकालनी है और वो डॉक्टर वही चप्पल पहन के अपना घुसेगा अंदर जो बाहर पहनता है छोटे घोड़े हाँ वो शादी के घोड़े हैं वो बग्गी वाले घोड़े बनाई है बट बग्गी हमेशा दूसरे वाले घोड़ों से होती है तो अजीब से बनाई हुई धरती बग्गी महापुरा धनलक्ष्मी बग्गी ये सब बग्गियां जा रही है किसी की शादियों में मोहनी बग्गी